अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं लाई हूँ मैकरोनी के सुतरियाँ, चिकन मैकरोनी सुतरियाँ। उसके इंग्रेडिएंट्स हैं। सबसे पहले मैं लूँगी चिकन मैंने हाफ़ के जी लिया है, छोटे पीसेस करे हैं उसके। ये है टमाटर, ये है गरम मसाला, धनिया, चाट मसाला, नमक, मिर्ची, अदरक, लहसुन, और ये है मैकरोनी, ये है टमाटो केचप, सोया सॉस, पानी। अब चलिए शुरू करते हैं। कुकर में मैंने तेल ऐड किया है। उसमें मैं प्याज ऐड करूँगी, थोड़ी सी ग्रीन चिली और थोड़ा सा कोथिमीर करियापा ऐड करूँगी। ज़्यादा लाल नहीं करना है। इसमें ही हमको ऐड करना है टमाटर, अच्छे से भुनने के बाद उसमें मैं ऐड किया है जिंजर गार्लिक पेस्ट, लाल मिर्च, नमक, गरम मसाला, हल्दी। इन सबको मैं मिक्स करूँगी। अच्छे से मिक्स करना है। टमाटर भी अच्छे से भुन जाते हैं मसाला मिले तक पूरा। अब इसमें मैं ऐड करूँगी चिकन को हमको अच्छे से भुनना है। उसका कच्चापन जल्दी चल जाता है, चिकन जल्दी से बन जाता है, उसको ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बहुत मज़े के बनते हैं। देखिए, अब मैं टमाटो केचप ऐड कर रही हूँ उसमें। साथ ही साथ सोया सॉस, अच्छे से ऐड कर इसमें मैं मिलाऊंगी मैकरोनी। मैकरोनी डालने के बाद उसको मिलाकर मैं पानी इतना ही डालूंगी ताकि मैकरोनी अच्छे से डूब जाए उसमें। ज़्यादा पानी डालने से बहुत ज़्यादा गल जाती है, तो मैं पानी उतना ही ऐड करूंगी। ये मैंने मैगी मसाला ऐड किया है इसमें। अब इसको मैं प्रेशर कुक करूँगी सिर्फ 2 सीटी आने तक। सीटी लग गई है, देखिए बहुत अच्छे से बने हैं। ज़्यादा भी नहीं है इसको गलाना है। चिकन भी अच्छे से बन गया है। अब मैं इसमें टमाटो केचप ऐड किया है। इसको मिलाऊंगी अच्छे से मिक्स करूँगी। बहुत मज़ेदार बनते हैं, आप घर में ट्राई करें, इंशाल्लाह आप लोग को भी पसंद आएगा। कमेंट में अगर आपने ट्राई किया है। देखिए, मैंने डिश आउट कर लिया है इसे। बहुत मज़ेदार बनते हैं चिकन के सुतरियाँ, मैकरोनी से बने हुए। बहुत टेस्टी बनते हैं। आप लोग को पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप लोग देख रहे हो तो। देखिए, अच्छे से बन गए। बहुत मज़ेदार बनते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।